लगता है मेरा 1 मिलियन लाइक का सपना अधूरा रह जाएगा। अरे अब किसका SMS? हाँ, कैक्टस टॉय को रिमोट कंट्रोल कार बना दो। और ये क्या, छोटा मॉन्स्टर कार से रिमोट कंट्रोल कार बनाकर दिखाओ तो 1 मिलियन लाइक होगा। 1 मिलियन लाइक के लिए तो मैं कुछ भी करने को राजी हूँ, लेकिन इस कैक्टस और कार से बनाऊं क्या? अच्छा ठीक है, मैं इस कार को ऐसा बनाऊंगा कि ये कार रिमोट से नहीं मेरे बातों से चलेगा और आप लोग बहुत सारा लाइक भी करोगे। सबसे पहले तो कैक्टस को खोल के इसके अंदर का सर्किट निकाल लेता हूँ। ये देखो, ये है सर्किट। अभी एक छोटा बैटरी लेके सर्किट के साथ सोल्डरिंग कर दिया। और गाइस, ये वही कार है जिसको रिमोट कंट्रोल बनाया था और इस पे मोटर भी फिटिंग है। कार में ग्लू लगा के बैटरी और सर्किट को चिपका देता हूँ। और आप लोग सब्सक्राइब कर लो रोज मजेदार वीडियोस देखने के लिए। अभी मोटर के दोनों ऑयल लगाने के बाद तैयार है हमारा बातों से चलने वाला कार। अगर सच में 1 मिलियन लाइक आता है तो इस कार को बोलना भी सिखा दूंगा।